हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन गवर्नमेंट जॉब में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो असिस्टेंट है उसकी आई है कि हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। उसमें भी हम यहाँ पे जो मतलब कि जो अभ्यर्थी पास हो गए हैं रिटर्न में, उनका जो अभी टाइपिंग टेस्ट होने वाला है भाग सेकंड में, उसकी हम यहाँ पे बात करेंगे। उसमें हम यहाँ पे बात करेंगे तो ये करेंगे कि किस प्रकार से आप टाइपिंग को फाइट कर सकते हैं, क्या करना होगा, और उसके जो कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, दिशा निर्देश हैं, वो आपको मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। और सबसे पहले मैं एक सूचना यहाँ पे आपको दे देता हूँ, आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि नेक्स्ट टाइम हम इससे भी अच्छे वीडियो डालेंगे। जो भी न्यूज़ वगैरह का जो भी वीडियो आता है, मतलब कि न्यूज़ है कब की अब एग्ज़ाम होगा, अब एडमिट कार्ड आए हैं, कौन सी भर्ती कब होगी, उसका सारा नोटिफिकेशन के साथ हम यहाँ पे आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। और अब साथ में हम मैथ्स की जो मतलब कि क्लासेज हैं, मैथ्स की जो ऑनलाइन हम यहाँ पे जो एक स्टडी चालू कर रखी है, वहाँ पे आपको मैथ्स के ट्रिक के साथ वीडियो मिल जाएंगे। आप तो उनको भी देख लेना एक बार, पसंद आए तो। और दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं हमारे इस टॉपिक पर। तो सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ, तो आपके जो एडमिट कार्ड है वो 28 तारीख से स्टार्ट हो गए। आप एडमिट कार्ड निकाल लीजिए, ये बात तो हमारा फर्स्ट ये है। अब एडमिट कार्ड कैसे निकालना है, या तो आप एसएसओ आईडी से निकाल सकते हैं। जैसे एसएसओ आईडी पे आपने फॉर्म अप्लाई किया तो वहाँ पे मिल जाएगा एडमिट कार्ड का लिंक, आपने पहले निकाला तो वैसे ही अब निकालना है। बार बार एक बात को बताने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। दूसरी बात, यहाँ पे यदि आपको वहाँ पे नहीं मिलता तो यहाँ पे आप जाके RSMSSB की साइट पे जाइए, और वहाँ पे आपको एडमिट कार्ड का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है। इसके बाद में अब हम बात कर लेते हैं इन दिशा निर्देशों की। तो सबसे पहले तो ये लिखा गया है कि अभ्यर्थी परीक्षा शुरू होने के समय से 1 घंटे 30 मिनट पूर्व परीक्षा केंद्र पर उपस्थित हो जाए। वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आप यहाँ पे 1 घंटा 30 मिनट पहले वहाँ पे पहुँच जाइए। ठीक है। अब टंकण गति परीक्षा के संबंध में दिशा निर्देश एवं प्रायोगिक टेस्ट विभाग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाया गया है। तो यहाँ पे आप देख लेते हैं, परीक्षा केंद्र के मुख्य द्वार पर आपका प्रवेश पत्र जांचा जाएगा, आपकी गहन जांच की जाएगी तथा जांच के दौरान अवांछनीय वस्तु पाए जाने पर परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, प्रवेश पत्र जांच के पश्चात स्वागत कक्ष पर आपकी बायोमेट्रिक कैप्चर के पश्चात एवं तस्वीर रिकॉर्ड करने पर आपको परीक्षा हॉल में भेजा जाएगा। ठीक है। परीक्षा हॉल में परीक्षा आपकी उपस्थिति आपके हस्ताक्षर करा के अंकित करेंगे। ये बात तो शो की सेम सेम सी है कि ये बैठना, अभ्यर्थी परीक्षा में अपनी जगह पर बैठना, परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व कृपया सुनिश्चित कर ले कि कंप्यूटर सही ढंग से कार्य कर रहा है तथा कीबोर्ड माउस भी पूर्ण रूप से सही कार्य कर रहे हैं। परीक्षा शुरू होने के पूर्व उपरोक्त के बारे में अभ्यागत को सूचित नहीं करने की दिशा में संपूर्ण जिम्मेदारी स्वयं अभ्यर्थी की होगी। तो सबसे पहले तो ये पॉइंट भी देखने लायक है, आपको जब भी आप मतलब कि टाइपिंग के लिए बैठो आपको टाइम दिया जाएगा बाकायदा। आप एक बार ये चेक कर लेना, सारे कीबोर्ड इसमें कीबोर्ड ही मैन है क्या, यहाँ पे मैन है, इसके अंदर आपके पास में कीबोर्ड है आपका, वही यहाँ पे मैन रहने वाला। कीबोर्ड यदि सही है तो मतलब कि आप आसानी से टाइपिंग कर पाओगे। कीबोर्ड में यदि गड़बड़ी है और आपने मेहनत की है टाइपिंग की तो आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों। इसलिए एक बार आपको टाइम दिया जाएगा, उस टाइम में आप चेक कर लीजिए कीबोर्ड को एकदम ध्यान से कि कोई बटन काम तो नहीं कर रहा, कोई बटन में कोई खराबी हो, टूटा हो कीबोर्ड, चेंज करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में यहाँ पे बताया गया, परीक्षा शुरू होने से पहले अभ्यर्थी स्क्रीन पर दिए गए निर्देशों को ध्यानपूर्वक हाथ ध्यान करिए। यही निर्देश वहाँ पे रहेंगे, सेम सेम से ही आप एक बार उसको पढ़ लेना। टाइम दिया जाएगा आपको बाकायदा। टंकण गति परीक्षण हेतु विशेष रूप से बनाए गए सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाएगा। ये सारी डिटेल आपको बता देंगे। उनका एक खुद का सॉफ्टवेयर होता है, आपको मतलब कि अपना रोल नंबर वगैरह वो भी मैं बता दूंगा आपको किस प्रकार से, थोड़ा बहुत यहाँ पे इसमें दिया गया वो भी हम आपको डिटेल प्रोवाइड करवा देंगे। यदि किसी कारण से सॉफ्टवेयर में समस्या आ रही है तो अभिभावक को तुरंत सूचित कर दे। यदि वो सॉफ्टवेयर काम नहीं कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप उनको सूचित कर दो तुरंत कि ये काम नहीं कर रहा है। कंप्यूटर पर टंकण गति परीक्षा से पूर्व अथवा परीक्षा समय में परीक्षा सॉफ्टवेयर के अतिरिक्त किसी अन्य सॉफ्टवेयर को नहीं खोले, अन्यथा इससे होने वाली समस्या के लिए आप स्वयं जिम्मेदार होगी। ये बात बहुत अच्छी है दोस्तों। आप जब टाइपिंग करने जाते हो
तो अदरवाइज कोई भी मतलब कि विंडो टैब में कुछ भी ओपन ना करे, वो ओनली वो सॉफ्टवेयर जो ओपन होता है उसको ही ओपन रहने दे, और कुछ भी आपको ओपन नहीं करना है, वरना आप इसके खुद जिम्मेदार होंगे। अब सूचना सहायक टंकण गति परीक्षा के अंतर्गत दो भाग होंगे जिनका वर्गीकरण निम्नानुसार है। यहाँ पे दो भाग होने वाले हैं, ठीक है। ये मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ किस प्रकार से। हिंदी गति परीक्षण है, एक अंग्रेजी गति, यानी कि हिंदी इंग्लिश दोनों में आपकी टाइपिंग होगी। इसमें यहाँ पे बताया गया कि 15 मिनट 15 मिनट, ठीक है। 20 सही शब्द प्रति मिनट, 20 सही शब्द प्रति मिनट, दोनों में। इंग्लिश में आसानी से लिख सकते हो, जिनके हिंदी में कोई थोड़ा बहुत कमज़ोर है तो वो भी एक बार मतलब कि आसानी से गलती नहीं करे। सबसे मोस्ट होता है इसके अंदर आपको मतलब कि आप गलती आपको करनी नहीं है। मोस्ट बात यही है कि आप कोई भी वर्ड है वह रोंग तो मत लिखो, चाहे कुछ भी हो, रोंग आपको लिखना ही नहीं है, वो गलती नहीं करनी है जितना हो सके उतना। यहाँ पे लिखा गया अर्हता हेतु दोनों भाषाओं में अलग अलग निर्धारित न्यूनतम टंकण गति को प्राप्त करना अनिवार्य है। ये देख लो यहाँ पे ये अनिवार्य है। टंकण गति परीक्षण दो भागों में ली जाएगी एवं प्रत्येक भाग हेतु 15-15 मिनट का समय दिया जाएगा। प्रथम भाग में हिंदी भाषा की टंकण गति होगी, फर्स्ट में हिंदी परीक्षा तथा द्वितीय भाग में अंग्रेजी भाषा की टंकण गति परीक्षा ली जाएगी। दोनों परीक्षाओं में 5-5 मिनट का अंतराल होगा, 5-5 मिनट का अंतराल भी दिया जाएगा इसमें आपको। तो आप एकदम यहाँ से फ्रेश हो गए, एक बार फिर से यदि इंग्लिश का नंबर आए तो फिर से फ्रेश हो गए, आराम से टाइपिंग कीजिए, किसी भी हड़बड़ाहट के साथ टाइपिंग मत कीजिए, वरना आप गलती कर दोगे, और जो ही गलती हो जाएगी फिर आप देख लेना। यहाँ पे हिंदी कीबोर्ड आपको दिया गया है, यहाँ पे ये कुछ इसके बारे में बताया गया है कि देवली यहाँ पे जो फ़ॉन्ट के अनुसार चेक कर ले हुए आपको कीबोर्ड की कुछ सेटिंग जो यहाँ पे चेक कर लेनी है। 010 देवली यहाँ पे जो भाषा है उसको आपको चेक कर लेनी है। ये कीबोर्ड इस प्रकार से होगा, यदि आप किसी और में काम कर रहे हैं तो नहीं होगा। यहाँ पे देवली 010 जो ये भाषा दी गई है, मतलब कि ये लैंग्वेज है, यहाँ पे जो इसके फ़ॉन्ट है ये फ़ॉन्ट ही इसमें काम करेंगे, और ये फ़ॉन्ट ही आपको यहाँ पे कीबोर्ड पे काम करेंगे, यही मिलेंगे। टंकण गति परीक्षा है तो कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में पैराग्राफ दिखाई देगा, जिसे नीचे वाले हिस्से में कीबोर्ड का उपयोग कर टंकित करना है। वेरी गुड, बहुत अच्छा है दोस्तों। यहाँ पे लिखा गया है कि टंकण गति परीक्षा है तो कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में पैराग्राफ होगा, उसी को आपको नीचे लिखना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आसान है। यदि आपको पेज दिया जाता है उसमें थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन आपको यहाँ पे लिखा गया देखो, टंकण गति परीक्षा में तो कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में पैराग्राफ दिखाई देगा, जिसे नीचे वाले हिस्से में आपको टाइप कर देना, कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से करो। एकदम आपको एक तरफ ही ध्यान रखना, जब पेज हो तो पेज पर भी हमें ध्यान रखना पड़ता है कि इधर से देखो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर वाले हिस्से के जिस शब्द को आप टंकित कर रहे हैं वह चिन्हित होता रहेगा, मतलब कि आप जो भी टाइप कर दोगे ना वो नीचे टाइप हो, जैसे आप टाइपिंग मास्टर में टाइपिंग करते हो सेम वही कंडीशन है यहाँ पे, वही कंडीशन यहाँ पर लग रही है, आप एकदम आसानी से कर सकते हो। यहाँ पे लिखा गया है यदि अभ्यर्थी ने किसी शब्द को गलत अंकित कर दिया है और वह उसमें सुधार करना चाहता है तो बैक स्पेस का उपयोग कर उसे तब तक सुधार सकता है जब तक उसने अगला शब्द टाइप करने के लिए स्पेस बार का उपयोग नहीं किया है। एक बार स्पेस बार का उपयोग कर लिए जाने पर बैक स्पेस काम नहीं करेगा और उस पैराग्राफ में अन्य। वेरी गुड यार, ऐसा मौका कभी नहीं मिलता यार। यहाँ पे आपको देख लो, एक बार आपको स्पेस क्यों मारो यार, पहले आप देख लो कि वर्ड आप सही लिख रहे हो। जब आप सही वर्ड लिख रहे हो आसानी से, यदि कोई एक दो मतलब कि आपने लिख दिया कि जैसे लोयन लिखा LION, आपने लोयन लिख दिया, इसके बाद में आपको क्या करना है कि आपको करना है कि जैसे कि आपका आई गलत होगा, LA लग गया, ठीक है, उसको काट दो, बैक स्पेस काम करेगा। लेकिन आप जैसे कि LION आपने LAON लिख दिया वहाँ पे और स्पेस बार आपने यूज़ कर लिया, उसके बाद में टाइम ख़राब ना करे, बैक स्पेस काम नहीं करेगा। यहाँ पे दी गई है ये सूचना कि स्पेस बार का उपयोग कर लिए जाने पर बैक स्पेस काम नहीं करेगा। तो मैं एक बार पहले फिर बता देता हूँ आपको, उस बैक स्पेस को यूज़ में फिर नहीं लेना है। जब तक आपका शब्द स्पेस बार नहीं देते हो तब तक आप उसमें काट छाँट कर सकते हो। माउस को अभ्यर्थी किसी भी स्थिति में उपयोग नहीं कर सकेंगे, सिर्फ उस समय को छोड़कर अभ्यर्थी ने टाइपिंग टेस्ट पूर्ण कर लिया और अभ्यर्थी उसे सबमिट करना चाहते हैं। आप टाइपिंग को सबमिट करोगे तभी माउस का उपयोग कर पाओगे, और कोई मतलब कि टाइपिंग करते समय आपको माउस का कोई यूज नहीं करना है। यहाँ पे लिखा गया है कि अभ्यर्थी गति एवं दक्षता टंकण गति परीक्षा के दौरान सॉफ्टवेयर निरीक्षण में अंकित रिकॉर्ड होते रहेंगे, इसलिए अभ्यर्थी पैराग्राफ में दर्शाए गए शब्दों को उसी क्रम और रूप में टंकित करेंगे। ऐसा नहीं करने पर सॉफ्टवेयर गलती अंकित करेगा। ये देख लो, अभ्यर्थी की गति एवं टंकण गति परीक्षा के दौरान सॉफ्टवेयर निरीक्षण में अंकित रिकॉर्ड
डेड होती रहेगी, इसलिए अभ्यर्थी पैराग्राफ में दर्शाए गए शब्दों को उसी क्रम और रूप में टंकित करेंगे। ऐसा नहीं करने पर सो तो एरर दिखाई देगा। जैसा यहाँ पे लिखा गया है उसमें वही आपको यहाँ पे टाइप कर देना उसी प्रकार से, वरना एरर शो होगा। स्क्रीन पर ऊपर दाहिनी तरफ घड़ी दिखती रहेगी जो यह दर्शाएगी परीक्षा पूर्ण होने में कितना समय उपयोग कर लिया और कितना समय शेष है। नोट, घड़ी पे ऊपर आपको ध्यान नहीं देना यार। घड़ी पे ध्यान दोगे आपका ध्यान हो जाएगा यार ये हो गया मेरे को 15 मिनट मेरे को टाइपिंग करनी है, 12 मिनट हो गई, 3 मिनट बचे हैं, आप सोचोगे अब मैं बहुत स्पीड से करूँगा क्यों, तो आप ये गलती कर दोगे वहाँ पे 3 मिनट में। आप यदि आपने पहले अच्छा लिखा तो भी आप गलती कर दोगे वहाँ पे। उन 3 मिनट में आपको ध्यान नहीं देना घड़ी पे, घड़ी पे सिर्फ इतना ध्यान दो मैंने इतना लिख दिया, इतना और लिखना, मैंने इतना लिख दिया, इतना लिखना है। तो आपको एकदम मतलब कि आसानी से घड़ी पे इतना ध्यान ही नहीं देना। इसके बाद लिखा यदि अभ्यर्थी ने पैराग्राफ को निर्धारित 15 मिनट अवधि के पूर्ण कर लिया तो वह या तो सबमिट कर सकता है अथवा संपूर्ण समय पूर्ण होने पर अपने आप सबमिट हो जाएगा। किंतु परीक्षार्थी परीक्षा कक्ष परीक्षा 15 मिनट तक आपको कहीं जाना नहीं है यार। स्पष्ट बात यह है कि 15 मिनट आपको वहीं रहना है। और यदि आप पहले कंप्लीट कर लेते हो तो उसको सबमिट कर सकते हो, ये आपको छूट दी जा रही है, आप उसको सबमिट कर दो। और यदि आप सबमिट नहीं कर रहे हो तो भी आपका 15 मिनट का टाइम होते ही आपका सबमिट हो जाएगा। इसके बाद अभ्यर्थी द्वारा जो टंकण गति परीक्षण अवधि परीक्षा पूर्ण कर लेने पर होम पेज पर टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट लिखा दिखाई देगा। देख लो आप जब भी आपकी अवधि पूर्ण हो जाएगी ये लिखा हुआ मिलेगा कंप्लीट, टाइपिंग टेस्ट कंप्लीटेड। अभ्यर्थी को हिंदी टंकण परीक्षा पूर्ण करने पर 5 मिनट का अंतराल दिया जाएगा। इस अवधि में स्क्रीन पर घड़ी घटता हुआ समय दिखाएगी, उसके पश्चात अंग्रेजी टंकण परीक्षा प्रारंभ होगी। तो आपको यहाँ पे 5 मिनट का बीच में अंतराल दिया जाएगा और घड़ी में आपको है ना जो टाइम है घटता हुआ दिखाई देगा, जैसे 5 से ऐसे 4 × 60, 4 × 58, 4 × 57 इस प्रकार से। मूल्यांकन हेतु दिशा निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं। अभ्यर्थी द्वारा टंकित किए गए शब्द गति सॉफ्टवेयर द्वारा जांची जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक उसको काउंट कर देगा आप जो भी लिखते हो उसको। अभ्यर्थी को चिन्हित शब्द को दर्शाए गए अनुसार ही यथाक्रम में कंप्यूटर में स्क्रीन में नीचे वाले आधे हिस्से में टंकित करना है। ये देख लो इस प्रकार से अंकित करना है यार, जैसे यहाँ पे लिखा गया ना उदाहरण, यहाँ पे राम फल खा रहा है, राम फल खा रहा है, इसमें फल शब्द चिन्हित है तो आप वही टंकित करें। एक बार अपने स्पेस बार दबा दी तो अगला शब्द खार चिन्हित हो जाएगा, तो आपको खा शब्द टंकित करना है। यदि इस समय फल शब्द टंकित होने से रह गया तो उसे छोड़ दे, यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो त्रुटि होगी। ये देख लो, यह ध्यान रखना कि अभ्यर्थी चिन्हित शब्द में क्रम में ही टंकित करे, ऐसा नहीं करने पर शुद्ध शब्द भी सॉफ्टवेयर द्वारा त्रुटिपूर्ण माना जाएगा। यह आप एकदम ध्यान से लिखना, आपको जो लिखा हुआ है ना उसको एकदम ध्यान से लिखो। आपने स्पेस बार का मैंने वो बताया था, वो यहाँ पे बता रहे हैं कि यदि आपने जैसे फल शब्द चिन्हित है तो आप वही टंकित करें। एक बार आपने स्पेस बार दबा दी तो अगले शब्द खा चिन्हित हो जाएगा, तो आपको खा लिखना है। जैसे आपने रामफल जैसे यहाँ पे ये शब्द लिख दिया आपने, ठीक है, तो इसके बाद में स्पेस बार लगा दिया तो इस जो खा ना इसके नीचे यहाँ पे ये देखो यहाँ पे लिख रहे हैं खा शब्द टंकित करना है यहाँ पे। तो यदि इस समय फल शब्द टंकित होने से रह गया तो उसे छोड़ देना आपको, यदि आप वो भूल गए हैं तो खा पे यहाँ पे चिन्ह लग जाएगा तो आपको खाई उसमें टाइप करना है। टाइपिंग मॉड्यूल में दर्शाए गए शब्दों में परिवर्तन अथवा स्थान परिवर्तन गलती एरर मानी जाएगी। मॉड्यूल में दर्शाए गए शब्दों में परिवर्तन अथवा स्थान परिवर्तन करते हो तो गलती मानी जाएगी। अभ्यर्थी को चिन्हित शब्द को ध्यानपूर्वक देखकर समान शब्द टंकित करना है। दे अभ्यर्थी यह देखो यही गति परीक्षा में मूल्यांकन में कोई अंक नहीं दिए जाएंगे, केवल ये सही शब्दों की गणना की जाएगी। सही शब्दों की गणना पर न्यूनतम अर्हता हेतु निर्धारित औसत टंकण गति के अनुसार अभ्यर्थी को उत्तीर्ण अथवा अनुत्तीर्ण घोषित किया जाएगा। आपको यहाँ पे कोई अंक नहीं दिए जाएंगे, यहाँ पे लिखा गया है केवल बाकायदा लिखा गया है, तो आपको केवल सही शब्द वही इसके अंदर टाइप करना है। सही शब्द का अभिप्राय ऐसे शब्द से शब्द दिए गए, तो आप वही है यार, बार बार में एक बात को दोहराने से कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे देखो आपको टाइम वगैरह कैंडिडेट रिजल्ट से टाइपिंग टेस्ट इस प्रकार की आपकी जो है ना लास्ट में आपको इस प्रकार की जो मतलब कि आपकी सीट होगी वो दिखाई देगी रिजल्ट की। आपका यहाँ पे आईपी एड्रेस वगैरह इनकरेक्ट आपके वर्ड मिल जाएंगे, करेक्ट वर्ड मिल जाएंगे, टाइप वर्ड मिल जाएगा, कितने वर्ड आपने टाइप किया, रोल नंबर है, नेम है, और यहाँ पे आपका नेम मिल जाए, और यहाँ पे आपका नेट स्पीड मिल जाएगा, और अनटाइप्ड वर्ड आपको यहाँ पे दिखा देगा। ये इस प्रकार से
और ये यहाँ पे जो गलती है वो इस प्रकार से दिखा जाएगा। जैसे आप टाइपिंग मास्टर में करते हो सेम वही कंडीशन होगी। और जब आप स्टार्ट करो ना टाइपिंग तो इस प्रकार का होगा, यहाँ पे रोल नंबर, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और लॉगिन, ठीक है। ये इस प्रकार दिखाई देगा। देखो टंकण गति परीक्षा में सर्वप्रथम आपको उपलब्ध कराए गए कंप्यूटर पर 10 से निम्न प्रकार का होगा, ठीक है। ये ध्यान रखना आपको। सॉफ्टवेयर लॉगिन हेतु रोल नंबर का उपयोग करना है। रोल नंबर आपके प्रवेश पत्र पर अंकित है। पासवर्ड की सूचना परीक्षा कक्ष पे आपको दी जाएगी। पासवर्ड डालने के बाद स्टार्ट एग्जाम दबाने पर आपको निम्न स्क्रीन दिखाई देगी। इस प्रकार का आपको स्क्रीन दिखाई देगा। यहाँ पे हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा, आपको चूज करके क्लिक कर देना है। यहाँ पे लिखा भी यही बात कही है। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप हमें आगे भी बताएं, ऐसे वीडियो भी हम डालते रहेंगे साथ साथ में। और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना और एडमिट कार्ड डाउनलोड करना ना भूलें। धन्यवाद।